ଖରାରେ କେତେ ଯିବା କାମକୁ ଚାଲେ। ଭାଇନା ବରା ଆଉ ଆଳୁ ଗୋଟେ ପ୍ଲେଟ୍। अरे यांकर कौन ये मैंने गोटे धर्म नहीं बोधे त्राई अच्छी देखा बोधे ये मंदिर में काम कर ना हाँ कौन दे फ्री फ्री करते ना चलो सीता टाटा मोबाइल आई सी आज सर्वे आसीचु बर्तमान मुझी खोर्धा जो जंक्शन रे जटणी स्टेशन रे कोटी कौन अच्छी सब माने कौन कौन जिनस लगी कौन सब एसपीएस आइटम सब सर्वे रे आसीचु चली चली पूरा गोड़ बिंधिलाणी ये जो ट्रैक रे चलिया भारी कष्ट काम रोड रे 1 किलोमीटर चलवा गोटे चली ट्रैक रे से 1 किलोमीटर माने बहुत लगे ये जो स्लीपर गुड़ाक गोड़ रखी रखी चलवाटा माने एक्चुअली गोटे डिफिकल्ट टास्क कौन ट्रेन आसूची पछ आड़ू देखिए लाइन रे चलला बेले ट्रेन लाइन उपर 3टा जिनस ध्यान रखा पड़ो। प्रथम कथा कि छता यूज करनी बिल्कुल भी कारण ऊपर आम करेन्ट जो जाऊँचे 25 kV करेन्ट पूरा जीव छता इंडक्शन मार आउ इयरफोन के यूज करनी कारण केते कुआडू ट्रेन आसो कि जना पड़ोनी। 3 नंबर हूँ रेड वाला सार्ट के पिंधिकी जीवनी कारण ट्रेन मूवमेंट असुविधा हम तक लगे कि किसी गोटे प्रोब्लेम अच्छी कि ऑब्स्टेकल्स अच्छी तो से असुविधा हो पारे। ये 3टा जिनस सब ध्यान रख आमती सब रही गोटे गोटे देख एम सब थी यहाँ सब ट्रॉली कहती यही जगह धर सपोज के ट्रेन आसला एमती गोटे ट्रॉली देखिकी सांगे सांगे रही ट्रेन पास कला जाए। मुझे ट्रेन रे आसे भावे कि ट्रेन लाइन मझे मझे किए सब लोक चलुँच मझे जड़े जड़े कौटी किए नथिबे से लोकटा मझे चलुव काम कर तो मत लगे किए से कौन काम कर मझे बर्तमान जना पड़ी कि से लोकटा से लोकर पोजिशन भी मुझे अच्छी बर्तमान
ट्रेन लाइन बहुत सारा एमती कम थाए बहुत सारा सर्वे करती लोक से जो तार की गुड़ाक पोईर सब की गुड़ाक सब मारिया को आसती लोक की मैन बहुत सारा कम रही थाए तो एम सब चली थाए कम एटा हूँ आईआईटी भुवनेश्वर ये साइड रे जाइए ट्रेन लाइन देखो